आसन्ने ब्रुवन्न अश्वस्य मेध्यस्य वयमुद्धारमुद्धरामहे अथैदानभिभवामेति ते लोहितमुदहरन्ता ततो देवा भवन् परासुराः यच्छिष्टकृद्भ्यो लोहितम् जुहोति भ्रातृव्या विभूति भवत्यात्मनाः परास्य भ्रातृव्यो भवति स्वमृगकण्ठेन प्रथमा माहुतिम् जुहोति अथवो वैको मृगः अग्निस्विष्टकृते रुद्रा देव पशोऽनन्तर्दधाति अथ गच्छेषाहुति तत्र रुद्र पशूनभिमन्यते सभेनुद्विजीयामाहुतिञ्जुहोति वा एकसभम् रुद्रोऽग्निद्विष्टकृते रुद्रादेव पशूनन्तर्दधाति सर्वगत्रेषाहुतिरुहोगते तत्र रुद्र पशूनभिमन्यते यत्मयेणकमण्डरुणा तृतीया आहुतिञ्जुहोत्यायास्यो वै प्रजाः रुद्रोऽग्निद्विष्टकृते रुद्रादेव प्रजा अन्तर्दधाति सर्वगत्रेषाहुतिरुहोगते कदादरम् विद्यामूर्तिम् हयग्रीवम् शब्दार्थज्ञानलब्धये अमृतात्मा तमेघावम् अमृताहरणम् विभुम् पाञ्चरात्रागमाचार्यम् वन्दे वैकुण्ठभूपतिम् पद्मनाभप्रियाम् देवीम् पद्माक्षिम् पद्मवासिनीम् पद्मवक्ताम् पद्महस्ताम् वन्दे पद्ममहर्निशाम् पूर्णेन्दुबिम्बवदनां रत्नाभरणभूषितां वरधाभये हस्ताढ्यां ध्यायेत् चन्द्रसहोदरीम् తిరుమలపతి తిరుపతి దేవస్థానముల వారు లోకక్షేమం కోసం సంకల్పించినటువంటి యొక్క ఈ శ్రీయాగ మహోత్సవం 7 రోజులు 9 కుండాలుగా అమ్మవారికి ఆవాహనాది కార్యక్రమాలన్నీ చేస్తూ యాగ మహోత్సవాన్ని నిర్వర్తిస్తున్నాము. ఈరోజు 6వ దినం ఉదయము అమ్మవారికి విశేషమైనటువంటి యొక్క హోమ కార్యక్రమాలన్నీ కూడా యథావిధిగా నిర్వర్తించడం జరుగుతుంది. ఇప్పటి వరకు అమ్మవారికి యాగశాలలో మూర్తి పూజలు, బింబారాధన, మహాకుంభారాధన, ద్వారతోరణ ధ్వజకుంభారాధన, అంతేకాకుండా మండలారాధన అంతా కూడా నిర్వర్తించడం జరిగింది. ఈ యొక్క విశేషమైనటువంటి కార్యక్రమంలో ఎందరో కైంకర్యపరులు స్వాములందరూ కూడా అమ్మవారి కైంకర్యాన్ని నిర్వర్తిస్తున్నారు. ప్రత్యక్షంగాను పరోక్షంగాను ఎంతోమంది అమ్మవారి కైంకర్యాన్ని నిర్వర్తిస్తున్నారు. వారందరూ కూడా ఇక్కడుండేటువంటి స్వాములందరూ కూడా సాధకాచార్య స్వాములు, అంటే ప్రధానాచార్యులకి ఆచార్యుల వారికి సహాయకులుగా ఉంటూ అమ్మవారి కైంకర్యాన్ని ప్రత్యక్షంగా నిర్వర్తించేటువంటి యొక్క స్వాములు వీరందరూ. అమ్మవారికి నిర్వర్తించేటువంటి యొక్క హోమ కార్యక్రమాలను చిన్నగా వివరిస్తాను. అందులో యథావిధిగానే మూలమంత్రాది హవనములు, మూర్తి హవనములు, ఉపకుంభారాధన హవనములు, అంతేకాకుండా విశేషంగా ప్రధాన హోమంగా అమ్మవారికి శ్రీసూక్త హవనం 12 పర్యాయాలు, అంటే 12 రకాల ద్రవ్యాలతో హవనం చేయడం జరుగుతుంది. అలా అంటే ఒక పూటకు 108 పర్యాయాలు అవుతుంది. ఈ యొక్క విశేషమైనటువంటి సమర్పించినటువంటి ద్రవ్య హవన శక్తినంతా కూడా మూలకుంభంలో సమర్పించడం జరుగుతుంది. ఆ తర్వాత ఈరోజు జరిగినటువంటి కార్యక్రమంలో ఏదైనా స్వర విపర్యాసాది దోషాలుంటే భక్తిలోపం, శ్రద్ధాలోపం, క్రియాలోపం, ద్రవ్యలోపం, శ్రద్ధాలోపం, ఇటువంటి ఏవైనా లోపాలుంటే అవన్నీ కూడా పోయి శాంతించి అమ్మవారి యొక్క కైంకర్యము నిర్విఘ్నంగా జరగాలని, హోమ షాడ్గుణ్యం కరగాలని ప్రార్థిస్తూ ప్రాయశ్చిత్త హవనాలు, శాంతి హవనాలు కూడా క్లుప్తంగా ఆ యజ్ఞాంతంలో చేయడం జరుగుతుంది. ఈరోజు కాకుండా రేపటి దినము అమ్మవారికి మహాపూర్ణాహుతి హవనం జరుగుతుంది. వాటి విశేషాలన్నీ కూడా మీకు మరొక్కసారి రేపటి కార్యక్రమంలో వివరిస్తాము. నమో వెంకటేశ. అంతో కాకుండా మనకు అమ్మవారికి ప్రసాదం చేసేటువంటి స్వాములు అంతా ఉన్నారు. అంతేకాక చేసేటువంటి స్వాములు రకరకాలమైనటువంటి భక్షణాలు, ప్రసాదాలన్నీ కూడా వాళ్ళు ఎంతో శ్రమపడి కష్టపడి ఉదయము మాకు 6 గంటలకు కార్యక్రమము అంటే వాళ్ళు 4 గంటలకే 3 గంటలకే లేచి వచ్చి శ్రద్ధగా భక్తిగా మడిగా అమ్మవారికి ఎంతో శ్రద్ధాశక్తులతో తయారు చేస్తున్నారు. వారందరికీ కూడా మేము సభాముఖంగా కృతజ్ఞతాభివందనాలు తెలియజేస్తున్నాము. అంతేకాకుండా అమ్మవారికి సమర్పించినటువంటి యొక్క ప్రసాదాన్నంతా కూడా
ప్రసాదం డిస్ట్రిబ్యూటర్ స్వాములందరూ కూడా వాళ్ళు భక్తులకందరికీ ఎంతో శ్రద్ధాశక్తులతో చాలా ఉత్కృష్టమైనటువంటి ఈ ప్రసాదాన్ని మీరు స్వీకరించండి, యజ్ఞ ఫలాన్ని పొందండి అని వాళ్ళ భక్తాదులందరికీ వివరిస్తూ కూడా ఆ డిస్ట్రిబ్యూటర్ స్వాములందరూ కూడా భక్తులకు చేరవేస్తున్నారు, వితరణ చేస్తున్నారు. వారందరికీ కూడా ఆలయం తరపున కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తున్నాం. నమో వెంకటేశాయ. శ్రీకీర్తినాం శ్రీ వెంకట నివాసాయ శ్రీనివాసాయ మంగళం. లక్ష్మీం క్షీరసముద్ర రాజతనయాం శ్రీరంగ దామేశ్వరీం దాసీభూత సమస్త దేవవనితాం లోకైక దీపాంకురామென்று அந்த திருச்சானூரில் நடைபெற்று கொண்டிருக்கும் ஸ்ரீயாகமானது இன்று 6வது நாளாக ஆரம்பமாகிறது. இந்த ஸ்ரீயாகத்திலே மூலமந்திர பிரதானங்களையும் துவாரகா தோரணங்களையும் மகா பிரார்த்தனைகளையும் செய்து அந்த யாகத்தை நடத்தி வருகிறார்கள். கடந்த 6 நாட்களாக இன்று 6வது நாள். உலகக்ஷேமத்திற்காக லோகக்ஷேமத்திற்காக செய்யப்படும் இந்த யாகமானது நாளையுடன் முடிவு பெறுகிறது. ஆகவே அந்த தாயாரை சேவித்து கொண்டு அவளுடைய அனுகிரகத்தை நாமும் பெறலாம். இந்த ஸ்ரீயாகத்தின் நேரடி ஒளிபரப்பின் வர்ணனையாளர் திருமதி ஏ அருணா திருச்சானூர் கோவில் உள்ளே இருக்கும் மண்டபத்திலிருந்து இந்த ஸ்ரீயாகத்தினுடைய கைங்கரியங்களை நாம் நேரடி ஒளிபரப்பில் சேவிக்கலாம். மேலும் 7 யாக குண்டலங்கள் 9 மண்டலங்களாக பிரிக்கப்பட்டு இந்த அனைத்தையும் கைங்கரியங்களாக செய்து ஸ்ரீ சூக்த பாராயணத்திற்கு முக்கியத்துவம் கொடுத்து இந்த யாகங்கள் செய்யப்பட்டு வருகின்றன. தெரிந்தோ தெரியாமலே செய்யும் தோஷங்கள் கூட அந்த மந்திரங்களின் உச்சாரணை ஒருவேளை தவறு இருந்தால் கூட அவற்றிற்கும் பிராயச்சித்தமாக செய்யப்படும் இந்த யாகம் லோகக்ஷேமத்திற்காக செய்யப்படுகிறது. ஆகவே அந்த தாயாரை நாமும் சேவிக்கலாம். மேலும் இங்கே செய்யப்படும் பிரசாதங்கள் அனைத்தும் கூட மிகவும் புனிதமான, அதாவது மடி கைங்கரியத்துடன் உரிய நேரத்திற்குள் அந்த கைங்கரிய பிரசாதங்களை சமர்ப்பித்து வரும் அனைவருக்கும் கூட அவர்கள் நன்றி தெரிவித்திருக்கிறார்கள். அந்த தாயாருடைய கருணா கடாட்சம் நமக்கும் கிடைக்க வேண்டும் என்று சேவித்து கொண்டு ஸ்ரீயாகத்தினை நாமும் சேவிக்கலாம். அந்த தாயாருடைய கருணா கடாட்சத்தை பெறலாம். யாரொருவர் இந்த தாயாரை தினந்தோறும் கனகதார ஸ்லோகத்தை சொல்வதற்கு நிகரான பலத்தை தரக்கூடியது அந்த கனகதார ஸ்லோகம்தான். அப்படிப்பட்ட தாயாரானவள் நமக்கு அருளி செய்வதற்காக லோகக்ஷேமத்திற்காக திருச்சானூரிலிருந்து ஸ்ரீயாகத்தை நேரடி ஒளிபரப்பில் நாம் சேவிக்கும் பாக்கியத்தை அடைந்திருக்கிறோம். பகவானாக இருந்தாலும் சரி, பெற்றவர்களுக்கு பிள்ளைகள் தானே முக்கியம். ஆகவே உலகத்திற்கே ஒரு குருவாக திகழப்போகிறவர்களே நாம், அந்த தாயாரானவள் நமக்கு அருளி செய்வதற்காக இந்த ஸ்ரீயாகத்தை கைங்கரியத்தை ஏற்பாடு செய்து அந்த தாயார் அனுகிரகித்து கொண்டிருக்கிறாள். அந்த தாயாரை நாமும் சேவிக்கலாம். நமஸ்தேசு மகாமாயே ஸ்ரீபீட்டே சுரபூஜிதே சங்கு சக்கர கதாஹஸ்தே மகாலட்சுமி நமோஸ்துதே என்று அந்த தாயாருடைய ஸ்லோகங்களை கூறிக்கொண்டு இந்த கைங்கரியத்தை நாமும் சேவிக்கலாம். அந்த தாயாருடைய அனுகிரகம் சதா சர்வ காலமும் கிடைக்க வேண்டும் என்று சேவித்து கொண்டு அந்த மந்திரங்கள் மட்டுமல்ல, மனிதநேயம், அன்பு, பற்றின்மை, அடக்கம், பொறுமை போன்ற குணநலங்களையும் தருபவள் அந்த தாயார்தான். அப்படி அந்த தாயாரை நாமும் சேவித்து கொண்டிருக்கிறோம். திருச்சானூரிலிருந்து நேரடி ஒளிபரப்பில் பத்ம சரோவரத்திலே ஆவிர்வவித்தவள் பத்மாவதி தாயார், ஆகாசராஜன் தரணி தேவிக்கு மகளாக அவதரித்தவள் மகாலட்சுமி என்கின்ற பத்மாவதி தாயார், அவளை திருமணம் செய்து கொள்வதற்காக திருச்சானூரிலே தவம் இருந்து அந்த எம்பெருமான் ஸ்ரீனிவாசனும் அருகே இருக்கிறார். அப்படிப்பட்ட அந்த தலத்திலே திருச்சானூரிலிருந்து நாம் நேரடி ஒளிபரப்பில் இந்த ஸ்ரீயாகத்தினுடைய மகத்துவத்தையும் புண்ணியத்தையும் சேவிக்கும் பாக்கியத்தை அடைந்திருக்கிறோம். இதோ பாதாதி கேசமாக அமர்ந்திருக்கும் அந்த தாயாரை நாமும் சேவித்து கொண்டிருக்கிறோம். அபயஹஸ்தம், அதாவது அந்த தாயார் நமக்கு காட்டிக் கொண்டிருக்கிறாள். சங்கு சக்கர கதாதாரியாய் இருக்கும் அகிலாண்ட கோட்டி பிரம்மாண்ட நாயகனுடைய அனபாயினி என்று கூறப்படும் பத்மாவதி தாயார் சிறப்பான ஆபரணங்களாலும் புஷ்பங்களாலும் அலங்காரம் செய்யப்பட்டு இதோ வீற்றிருக்கிறாள். வேத மந்திரங்களை கேட்கலாம். நமாம்யஹம் ஓம் வஜ்ரநகாய வித்மஹே தீக்ஷ்ண தக்ஷ்ட்ராய தீமஹே
தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாஸ்வாஹ்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் நிருசிம்ஹம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் ருச்சும் நமாம்யஹம் ஸ்வாஹா வஜ்ரநகாய வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா உக்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் ம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் நமாம்யஹம் ஸ்வாஹா வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா உக்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் சிம்ஹம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் நமாம்யஹம் ஸ்வாஹா வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா உக்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் சிம்ஹம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் நமாம்யஹம் ஸ்வாஹாய வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா உக்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் சிம்ஹம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் நமாம்யஹம் ஸ்வாஹாய வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா உக்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் சிம்ஹம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் நமாம்யஹம் ஸ்வாஹாய வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா உக்ரம் வீரம் மகாவிஷ்ணும் ஜுவலந்தம் சர்வதோமுகம் சிம்ஹம் பீஷணம் பத்ரம் ருச்சும் நமாம்யஹம் வஜ்ரநகாய வித்மஹே தீஷ்ணதக்ஷ்ட்ராய தீமஹி தன்னோ நார்ச்சிகம் பிரச்சோதயாத் ஸ்வாஹா ஓம் பூ ஸ்வாஹா ஓம் பூ ஸ்வாஹா ஓகம் சுப ஸ்வாஹா ஓம் பூர்பவஸ்வ ஸ்வாஹா பிரஜாபதயே இதம் ீஸ்வாஹ்மீஸ்வாஹ்மேஸ்
स्मिराश्रेस्मिन् कीर्तिवृद्धिं ददातु मे स्वाहाभोदिमसमृद्धिं च सर्वान्निर्णत मे गृहात् स्वाहा सर्वभूतानामिहोपह्वये श्रियं स्वाहाम् रूपमन्नस्य मयि श्रीश्रयतां यशस्वः कर्तमेन प्रजा भूतामहिरं भव कर्तमानं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीं स्वाहा देवीं मातरं श्रियं वासय मे कुले स्वाहां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेद मावह स्वाहा लक्ष्मीं जातवेद महावह स्वाहा महावह जातवेद लक्ष्मी मनपकामिनी यस्यां हिरण्यं प्रभो गङ्गावदास्योऽश्वान् विन्देयं पुरुषानहं स्वाहा लक्ष्मी प्रचोदया स्वाहा हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावह स्वाहा महावह जातवेदो लक्ष्मी मनपगामिनी यस्यां हिरण्यं विन्देयं गावश्वं पुरुषानहं स्वाहा प्रबोधिनीवीमुपह्वये श्रीर्मा देवी त्रिषतां स्वाहाञ्ज्वलन्तीं दत्तां तर्पयन्ती स्थितां पद्मवर्णान्दामिहोपह्वये श्रियं स्वाहा लक्ष्मीर्मेनस्त्यतां त्वां वृणे स्वाहा आदित्यवर्णे तपसोऽधिजातो वनस्पतिस्तव वृक्षादबिल्वस्य फलानि तपसानदन्तमायान्तरायाश्च बाह्याः लक्ष्मी स्वाहा स्मिराश्रेस्मिन् कीर्तिवृद्धिं ददातु मे स्वाहा भूतिमसमृद्धिं च सर्वान्निर्णत मे गृहात् स्वाहा श्रियं स्वाहा मनसकामवागोदिं भारः सत्यमसीमहि योनां रूपमन्नस्य मयि श्रीश्रयतां यशस्वाहा कर्तमेन प्रजा भूतामहिरं भव कर्तमानं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीं स्वाहा स्निग्धानि जिक्लेतव समे गृहे देवीं मातरं श्रिया
भाषय मे कुले Brother.
ृप्ता
यज्ञे स्थितं पद्मवर्णं वामिहोमक्वये श्रियं स्वाहां चन्द्रं प्रभासां यशसाज्वलं भीम श्रीं लोके देवदूतामुदारां पद्मिनीं शरणमहं प्रपद्ये लक्ष्मीर्मे नस्यहं त्वां मुने स्वाहा आदित्यवर्णे तपसाधिजातो वनस्पतिस्तव वृक्षाथ बिल्वाः तस्य फलानि तपसानुदन्तमायां दहायाष्टभाग्या लक्ष्मी स्वाहा ददातु मे स्वाहा शुक्विभासामनां ज्येष्ठालक्ष्मीर्नाशयाम्यः अभोधिमसमृद्धिं च सर्वान् निर्णद मे गृहात् स्वाहा गन्धद्वारान् दुराधर्षान् नित्यवृत्ता ईश्वरे गौ सर्वभूतानां वामिहोमक्वये श्रियं स्वाहा मनसकर्ममागोदिं भागः सत्यमसीमहि नूनां रूपमन्नस्य मयि श्रीश्रयतां यशस्वाहा कर्तमेन प्रजा भूता महिषं भव कर्तमायं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीं स्वाहापसृजन्तु स्निग्धानि दिग्लीतरस मे गृहे देवी मातरं श्रियं वासय मे कुले स्वाहायष्टिं पिङ्गलां पद्ममालिनी इन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मी जातवेदो महावह स्वाहा पुष्करिणीं पुष्टिं सुवर्णा हेममालिनी सूर्यां हिरण्मयीं लक्ष्मी जातवेदो महावह स्वाहा दां महावह जातवेदो लक्ष्मी मनपगामिनी यस्यां हिरण्यं प्रभो विन्देयं पुरुषानहं स्वाहा महादेव्यै च विद्महे विष्णुपत्न्यै च धीमहि नो लक्ष्मी प्रदादया स्वाहा हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजा हिरण्मयीं लक्ष्मी जातवेदो मम वह स्वाहा दां महावह जातवेद लक्ष्मी मम भगामिनी यस्यां हिरण्यं विन्देयं गावश्वं पुरुषाणहं स्वाहा अश्वपूर्वां रथमध्यां हस्तिनाद प्रबोधिनी यं देवीमुपह्वये श्रीर्मादेवीर्जुषतां स्वाहास्मितां हिरण्यप्रागारामाद्रान्दें तृप्तां तर्पयन्ति स्थितां पद्मवर्णां वामिह बह्वये श्रियं स्वाहा चन्द्रां प्रभासाय सज्वलन्ते श्रियल्लोके देवजुष्टामुदारां पद्मिनीं शरणमहं प्रपद्ये लक्ष्मीर्मे नस्यकां त्वां वृणे स्वाहा आदित्यवर्णे तपसाधिजातो वनस्पतिस्तव वृक्षाथ बिल्वाः फलानि तपसानुदन्तमायान्तरायाश्च भक्त्या लक्ष्मी स्वाहा
श्रेयस्मिन् कीर्तिवृद्धिं ददातु मे स्वाहा। स्वाहार्दमेन प्रजा भूतायम् वासय मे कुले मातरम् पद्ममालिनीम् स्वाहास्रजन्तस्निग्धानि जिग्नेतवस मे गृहे श्रेयं स्वाहा। मनसः
सत्यमसीमहि शूनान्वोपमन्नस्य महेश्वेश्रयतां यशस्वः स्निग्धानि चिक्लेतव समे गृहे स्वाहा आद्राय करे
ஜெயஷ்டிம் பிங்களாம் பத்மமாலினி இந்திராணி ஹிரண்மயி லக்ஷ்மி ஜாதவேதோ மஹாவஹஸ்வாஹ Swaha, Vindeyam Purushanaham Swaha.
लक्ष्मी प्रजादया फलानि तपसानुसन्दमायान्तरायाश्च बाह्या लक्ष्मी स्वाहा दुर्भोगोऽस्मि राष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिवृद्धिं ददातु मे स्वाहा श्रेश्रयतां यशस्वा मेन प्रजा भूता मे संभवगद्दमायं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीं स्वाहा आपश्यन्त स्निग्धानि क्रीडव स मे गृहे स्वाहा
श्रियं स्वाहा चंद्रं प्रभासाय ससाज्वलन्ति श्रियं लोके देवयोष्टामुदारां पद्मिनीवीं शरणमहं प्रपद्ये लक्ष्मीर्मे नस्यदां त्वां वृणे स्वाहा वनस्पतिस्तव वृक्षाद बिल्वा तस्य फलानि तपसानुदण्डमायन्तरायाच्च बाह्या लक्ष्मी स्वाहा वेदमान् देव सह कीर्तिश्च मनिना सह आदर्भोदस्मि राष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिवृद्धिं ददातु मे षट्पिपाशामलाञ्जेष्ठामलक्ष्मी नारयाम्यः अभोदिमसमृद्धिं च सर्वान् निर्नद मे गृहात् स्वाहा गन्धद्वारान् दुराधर्षान् नित्यपुष्टान् करिष्यामि ईश्वरी गो सर्वभूतानां गाभिहोपक्वये श्रियं स्वाहा मनसः काममाकृतिं भारः सत्यमसीमहि शूनां कोपमन्नस्य मयि श्रेश्रयतां यशस्वाहा कर्तमेन प्रजा भूता मयि सम्भव कर्तमायं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीं स्वाहा सृजन्तस्निग्धानि चिक्लीतव समे गृहे च देवीं मातरं श्रियं वासय मे कुले स्वाहा आर्द्राय करणीं यष्टिं पिङ्गलां पद्ममालिनीं इन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो मावह स्वाहा जातवेदो मावह स्वाहा लक्ष्मी मनपगामिनी यस्यां हिरण्यं प्रभोदं गावोदास्योऽश्वान् विन्देयं पुरुषानहं स्वाहा ये श्रीर्मा देवी द्विषतां स्वाहां स्वस्मितां हिरण्यप्रागारामाद्रा ज्वलन्तीं तृप्तां तर्पयन्तीं मे स्थितां पद्मवर्णां तामिह पक्वये श्रियं स्वाहा त्वां वृणे स्वाहा आदित्यवर्णे तपसोऽधिजातो वनस्पतिस्तव वृक्षादबिल्वाः तस्य फलानि तपसानुदण्डमायन्तराया
लक्ष्मी स्वाहा देवदीर्तिश्च मणिनाथुर्भूतस्मिराश्रेस्मिन्कीर्तिवृद्धि ददातु मे ಸ್ವಾಹಾಸ್ವದೇನ್ವಮಗ್ಸ್ಥಾಹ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 ಸ್ವದೇನ್ವ
ദേവദേനോന്യസ്വ ദേവസവിദ പ്രസുവാ. ഭൂമിം വിശ്വതാ വൃത്വാ അത്യധിഷ്ഠ ദശാംഗലഗ്ഗ സ്വാഹം പുരുഷ ഏവേദകം സർവം നാരായണായ വിദ്മഹേ വാസുദേവായ ധീമഹി അന്നാ വിഷ്ണു പ്രചോദയാത് സ്വാഹാർണകം വീര്യാണി പ്രവോചയ്യ പാർത്ഥിവാനി വിവമേരജാകും ശ്രിയോസ്കഭായ ദത്തകം സദസ്ഥം വിചക്രമാണസ്തേധോര ഗായോ വിഷ്ണോരാടമജ വിഷ്ണോ പൃഷ്ഠമജ വിഷ്ണേ സ്തോ വിഷ്ണോസ്തോരസി വിഷ്ണോ ധ്രുവമജി വൈഷ്ണവമസി വിഷ്ണവേ ത്വാ സ്വാഹ
पदे परमे मध्ववत्स स्वाहा भीम कुदरो गिरिष्ठाक्रमणेशोक्षीयन्ते भुवनानि विश्वा स्वाहामन्वश्नुवन्दे नमस्य वित्से स्वाहाय विष्टर्मनुषेदशस्यन् क्षितिजो सुजनिमाजगार स्वाहा क्रमेशदर्च संहित्वा गृह्यस्यस्तविरस्य नाम स्वाहा विष्णुविजक्रमे सप्तनामभिस्वाहाजक्रमेढपस्य भागं सुरे स्वाहाजक्रमे धारयन् स्वाहा दयदानि वस्पसेन्द्रस्य युज्य सखा स्वाहा परमं पदं सदास्यन्ति सूरयः दिवीव चक्षुरादर्ग स्वाहा प्रारम्यवाजाम् सत्समिन्धरे कृष्णार्य परमं पदग् स्वाहा नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि अन्ना विष्णु प्रचोदयात् स्वाहा हिरण्यवह्नाम् हरिं सुवर्णरजस्रजा चन्द्राम् हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावह स्वाहा महावह जातवेदो लक्ष्मी मनपगामिनी यस्यां हिरण्यं विन्देयं गावश्वं पुरुषानहं स्वाहा स्वर्मां मध्यां हस्तिनाद प्रबोधिनीयं देवीमुपह्वये श्रीर्मा देवी द्विषतां स्वाहां स्वस्मिदां हिरण्यप्रागारामाद्राक्षरन्तीं नृप्यान् तर्पयन्तीं मे स्थितां पद्मवर्णान्तामिह बह्वये श्रियं स्वाहां चन्द्रां प्रभासाय यथसा ज्वलन्तीं श्रियं लोके देवजुष्टामुदारां पद्मिनीमीं शरणमहं प्रपद्ये लक्ष्मीर्मे नस्त्यकां त्वां वृणे स्वाहां आदित्यवर्णे रभसाधिजादो वनस्पतिस्तव वृक्षाध बिल्वः अस्य फलानि तपसानुदन्तमायान्तरायाश्च बाह्याः लक्ष्मी स्वाहां कीर्तिश्च मणिना सह दुर्भूतोऽस्मि राष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिवृद्धिं ददातु मे स्वाहा क्षिद्विपाशामलां ज्येष्ठामलक्ष्मीर्नाशयाम्यः भूतिमसवृद्धिं च सर्वान् निर्नद मे गृहात् स्वाहा गन्धद्वारान् दुराधर्षान् नित्यपुष्टां करिष्यनी ईश्वरीगो सर्वभूतानां तामिहोपह्वये श्रियं स्वाहा मनसः काममागोदिं वाचः सत्यमसीमहि शोनां रूपमन्नस्य मयि श्रेष्ठयतां यशस्वाहा गर्दमेन प्रजा भोगा मयि सम्भव गर्दमायं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीं स्वाहा सृजन्तु स्निग्धानि चिक्रे तव समे गृहे देवीं मातरं श्रियं वासय मे कुले स्वाहा आद्रायन करणी
हवन कर्मणि परिवार देवता हवन होश्ये अदिदेन मन्यस्व अनुमतेन मन्यस्व सरस्वतेन मन्यस्व देव सविध प्रसुभ ओम ब्रह्मणे सुपरवाराय स्वाहा ओम प्रजापतये सुपरवाराय स्वाहा ओम रुद्राय सुपरवाराय स्वाहा ओम सर्वेभ्यो ओम नमो भगवते वासुदेवाय अग्नये सृष्टकृते स्वाहा अग्नये सृष्टकृता इदम् दिदेन्म मग्स्थाः अनुमदेन्म मग्स्थाः सरस्वतेन्म
ప్రణనామ్యాస్మిన్హవనకర్మణి మంత్రలోభ తంత్రలోభ క్రియాలోభ భక్తిలోభ ద్రవ్యలోభ శ్రద్ధాలోభ విద్య విపర్యాసలోభ సర్వలోభ ప్రాయశ్చిత్తార్థం పంచ ఉపనిషన్ మంత్రై శాంతిహవనం మహోషియే దేనమన్యస్వాదేనమన్యస్వాదేనమన్యస్వాదేవసేదప్రస్వా ఓం జన ప్రవేష్టాత్మని వాసుదేవాయ స్వాహ ఓం జ్ఞాన ప్రభాత్మని సంకృష్ణ స్వాహ ఓం దాన ప్రాయస్వాత్మని స్వాహ జన ప్రాణి వృత్యాత్మని ధైర్యాత్మని శ్రీ నారాయణ స్వాహ జన ప్రాప్రమేట్యాత్మని వాసుదేవాయ స్వాహ ప్రభాత్మని సంకృష్ణ స్వాహ ప్రాయస్వాత్మని పద్యం నాయ స్వాహ ప్రాణి వృత్యాత్మని ధైర్య స్వాహ జన ప్రాసర్వాత్మని శ్రీమతి నారాయణ స్వాహ శ్రీ విష్ణవే స్వాహ విష్ణవే పరమాత్మన ఇదం బలాయ కవచాయుహం వాద్యం
श्री भगवताज्ञया भगवत् प्रीत्यर्थं श्रीमन्नारायण प्रीत्यर्थं अस्य देवदेव्याः भगवत्याः श्रीपद्मावती नायिक्याः प्रीत्यर्थं लोकक्षेमाभिवृद्ध्यर्थं राजराष्ट्राभिवृद्ध्यर्थं सप्तदिनात्मिक नवकुण्डात्मिक सप्तदिनसंकल्पित नवकुण्डात्मिक श्री आगाख्य कर्मणि षष्टमदिवसे प्रातः हवनाख्य काले सकलदेवता प्रीत्यर्थं होमषड्गुण्यार्थं विशेषतः अलर्मेल मंगासमेत श्रीनिवास स्वामिनः प्रीत्यर्थं राजराष्ट्राभिवृद्ध्यर्थं सद्यक् पूर्णाहुति हवनं होष्यामि अदिदेन मन्यस्व हनुमतेन मन्यस्व सरस्वतेन मन्यस्व देवसवित प्रसुभ एकं द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षड् सप्त अष्टौ नव दश एकादश द्वादश ॐ नमो भगवते वासुदेवाय सप्तते अग्ने समिधः सप्त जिह्वा सप्तर्षयः सप्त धाम प्रियाणि सप्त होत्रा सप्त धात्वा यजन्ति सप्तयो नीरावृणस्व घृतेन इदं विष्णुर्विचक्रमे त्रेधा निदधे पदम् समोढपस्य भागं सुरे स्वाहा नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि अन्ना विष्णुप्रचोदयात् स्वाहा महादेव्यै च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि अन्ना लक्ष्मी प्रचोदयात् स्वाहा अर्घ्यमिदं ग्रहाण स्वाहा पाद्यमिदं ग्रहाण स्वाहा आतमनं ग्रहाण स्वाहा मधुपर्गं ग्रहाण स्वाहा पुष्पमिदं ग्रहाण दीपं ग्रहाण स्वाहा धूपं दीपं ग्रहाण स्वाहा ॐ नमो ॐ नमो मे नमः सर्वोपचारान् आद्येन मिदं ग्रहाण स्वाहा गारहवत्याय नमस्ते दक्षिणाग्नये नमः आवहनीयाय महावेद्ये नमो नमः पाण्डद्वयोपाध्याय धर्मब्रह्मस्वरूपिणे स्वर्गापवर्गरूपाय यज्ञेशाय नमो नमः
शंख चक्र धरं देवं गिरीदादि विभूषितं अग्निमंडल मध्यस्थं ध्यायेत् यज्ञपतिं हरिं तनोस्तये ह्यारोहात्मात्मानम् अच्छावसो निगृह्वन्नस्मै नर्या पुरोणि यज्ञो भूत्वा यज्ञमासीदस्वाहि योनिम् जातवेदो भुवा जायमानः सक्षय एहि भक्त्या इदग्नोभितं यथाशक्ति यदा विधि आराधनं तवैवेदं गृहाण पुरुषोत्तमा
नमस्ते विश्वभावन जितन्ते पुंडरीकाक्षा नमस्ते विश्वभावन नमस्ते ऋषिकेश महापुरुष पूर्वज जितन्ते पुंडरीकाक्षा नमस्ते विश्वभावन नमस्ते ऋषिकेश महापुरुष पूर्वज देवानां दानवानां च सामान्यमधिदैवतम् सर्वदा शरणत्वं व्रजामि शरणं तव एकस्त्वमसि लोकस्य स्रष्टा संहारकस्तथा यच्छक्षानमन्ता च गुणमाया समावृतः नते रूपं न चाकारो नायुधानि न चास्पदम् तथापि पुरुषाकारो भक्तानां त्वं प्रकाशसे नैव किञ्चित् परोक्षन्ते प्रत्यक्षोऽसि न कस्यचित् नैव किञ्चिदसिद्धन्ते न च कस्योति कस्यचित् कार्याणां कारणं पूर्वम् वचसां वाच्यमुत्तमम् योगानां परमां सिद्धिं परमन्ते पदं विभुः अहं भीतोऽस्मि देवेश संसारेऽस्मिन् भयावहे महिमां पुण्डरीकाक्ष न जामे शरणं तव भूमौ स्खलितपादानां भूमिरेवावलम्बनम् मयिभिः प्रतिपन्नानां त्वमेव शरणं विभो ज्ञानतो वापि यथोक्त न कृतं मया सर्वं पूर्णमेवास्तो सुतृप्तो भव सर्वदा अच्युत जगन्नाथ मन्त्रमूर्ते जनार्दन रक्ष मां पुण्डरीकाक्ष क्षमस्वाद प्रसीद भगवदज्ञापदत्रैत्यर्थं श्रीमन्नारायणप्रैत्यर्थं लोकक्षेमार्थं सङ्कल्पित श्रीयागाख्यकर्मणि अस्मिन् दिवसे हवनानन्तरं वेदपुराण इतिहासादीनवतारय प्रथमतः ऋग्वेदमवतारय ॐ अभिनो देवी रमासा महशर्मणा नृपत्नीः अच्छिन्नपत्राः सजन्ताम् इहेन्द्राणीम् उपह्वजे वरुणानीं स्वस्तये अग्नायीं सोमापीतजे महीद्यौः पृथिवी च न इमं यज्ञं मीमिक्षताम् विप्रदान्नो भरीमभि तजो विद्घृतवद्भजो विप्रारिहन्ति धीतिभिः गन्धर्वस्य ध्रुवे पदे स्यो न पृथिवी भवान् रक्षरा निवेशानि यच्छा नः शर्म सप्रथाः ओम् शुक्लयजुर्वेदमवतारय ॐ हृदे त्वा मनासे त्वा द्वे त्वा सूर्याय त्वा भूर्ध्वाध्वरं द्वि देवेषु होत्राय च सोमाराजन् विश्वास्त्वं प्रजा उपावारोह स्वास्त्वां प्रजा उपावारोहन्तो शृणोत्वग्निः समिधाहवं मे शृण्वन्वापोऽधिष्णाश्च देवीः कृष्णयजुर्वेदमवतारय ॐ यत्नर्षपोर्णमासो यजते अश्वस्यैव मेध्यस्य पदे पदे जुहोति एतदनुकृतिहस्म मयि पुरा अश्वस्य मेध्यस्य पदे पदे जुह्वति यो वा अश्वस्य मेध्यस्य विवर्तनं वेद अश्वस्यैव मेध्यस्य विवर्तने विवर्तने जुहोति असौ वादित्योऽश्वः साहवनीयमागच्छति तद्विवर्तते यदग्निहोत्रं जुहोति अश्वस्यैव मेध्यस्य विवर्तने विवर्तने जुहोति एतदनुकृतिः स्म मयि पुरा
अश्वस्य मेध्यस्य विवर्तने विवर्तने जुह्वति। ओम सामवेदम अवधारय। ओम अग्नाय हि वेतये गणानाहं यदादये निहोता सत्सि बर्हिषि। अधर्ववेदम अवधारय। ओम शन्नो देवी रविष्टाय आपो भवन्तु वेतये संयोरभिश्रावन्तु नः। उपनिषत्मवदारय। ओम वेदमना पद्मपुराणमवदारय। ओम श्रीं श्रियै नमः। ओम श्रीनिवासपरब्रह्मणे नमः। शक्तिभिश्चाङ्करीभिश्च सेव्यमानो मुदान्वितः श्रीभूमिलीनीलापूर्वाभिः अपूर्वाकल्पभूतिभिः महिषीभिः मदानन्दम् आवहन्तीभिरीशितुः मुमोदसहि सर्वात्मा क्रीडारम्भारम्भरकडम्बिकः लीलाविभूतिविहितः विविधानन्दवेषभाक् कालाकालम्बिनी कान्ता कुञ्चितालं कुञ्चिताल कबन्धकः उज्जद्दीनमणिबिम्बश्री महामहः अष्टमीन्दुकलारललाटस्थोद्भपुण्ड्रकः सौवर्णपद्मकल्हारपुष्पकर्णावतंसकः सेवान्तररसापशासितशार्ङ्गभूमण्डलमद्वयः। ॐ क्षेत्रमहत्यमवधारय। त्रयोदशे वर्षे कार्तिके शुक्लपक्षके पञ्चम्यां शुक्रवारे च मुहूर्ते मन्त्रसंज्ञके ततस्त्रयोदशे वर्षे कार्तिके शुक्लपक्षके पञ्चम्यां शुक्रवारे च मुहूर्ते मन्त्रसंज्ञके वपुः पुण्या सुखा वाता उत्तराषाढतारके प्रसन्नं शैलं सर्वं त्रैलोक्यान्तर्गतद्विज सुप्रभो भानुमानासीत् तृणसन्नानि मनांसि च तत्पद्मकर्णिका मध्ये तेजोराशिर्महानभूत् पद्महस्ता पद्मनेत्री रक्तपद्मपदद्वया। परिपालयन्तां न्यायेन मार्गेण महिमहीयाः गोब्राह्मणेभ्यः प्रयच्छ प्रयच्छ।